नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल रोहित गुप्ता फार्मासिस्ट द लाइफ सेवर। दोस्तों, मैं आज आपको एक मेडिसिन के बारे में बताने जा रहा हूं। जैसे कि आजकल छोटे बच्चों को काफ़ी जुकाम की प्रॉब्लम रहती है, नेसल कंजेशन की प्रॉब्लम रहती है और उनके जो है नाक बंद हो जाना, काफ़ी सारा नाक बहती है और छींकें आना। तो ये आम बात है आजकल दोस्तों, क्योंकि मौसम बदल रहा है। तो दोस्तों, इस केस में जो है ज़ुकाम, खांसी और थोड़ी बहुत खांसी भी रहती है और नेज़ल कंजेशन है। तो मैं बताने जा रहा हूँ आज आपको एक बेहतरीन दवाई के बारे में, छोटे बच्चों के बारे में, जो आप दे सकते हैं। दोस्तों, यह है मेडलार सिरप, आप देख पा रहे हैं। ये कोमेड कंपनी का है और इसका जो फार्मूलेशन है ये देखिए आप। पैरासीटामोल है 125 mg, फिनाइलफेरिन हाइड्रोक्लोराइड है 5 mg और क्लोरफेनेरामाइन मैलेट है 1 mg। दोस्तों, जो पैरासीटामोल है सबको ही पता है कि जो हल्का फुल्का बुखार भी रहता है जुकाम में, तो उसके लिए ये दिया हुआ है। और फिनाइलफेरिन जो है, जो भी आपके साइनस है, बच्चे का जो साइनस है और जिसकी वजह से इन्फ्लेमेशन हो जाती है और जो भी नाक है वो बंद हो जाती है, यानी नसल कंजेशन बहुत ज़्यादा हो जाती है, सांस लेने में दिक्कत होती है बच्चे को। और क्लोरफेनेरामाइन मैलेट जो है एक एंटीहिस्टामिन है दोस्तों, जो एलर्जी है जिस वजह से बच्चे को छींकें आ रही हैं, जुकाम है और स्नीजिंग हो रही है और नाक बह रही है बच्चे की, तो ये उस केस में क्लोरफेनेरामाइन मैलेट जो है वो हेल्प करेगा। तो दोस्तों, ये थी इसकी कॉम्पोजिशन। और अब इसकी जो क्वालिटी के बारे में बात करेंगे दोस्तों, ये कोमेड कंपनी का है, जो कि एक बेहतरीन और बहुत ही अच्छी कंपनी है। और इस प्रोडक्ट की जो रिज़ल्ट्स हैं वो भी बहुत ज़बरदस्त हैं। और MRP वाइज बात करें तो 69.15 है, तो ज़्यादा महंगा भी नहीं है। तो दोस्तों, ये जो रनी नोज़, जुखाम और थोड़ी बहुत खांसी या हल्का बुखार भी होगा, नाक बह रही है, उस केस में बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। तो बच्चे को जो है आप 3 महीने के ऊपर से बच्चे को इसको दे सकते हैं। दोस्तों, अगर बच्चा 3 से 6 महीने का है तो आप 2.5 ml तक दे सकते हैं। और अगर 6 महीने से ऊपर का बच्चा है या साल 1.5 साल का बच्चा है तो आप पूरी 5 ml डोज दे सकते हैं बच्चे को। और उम्मीद करता हूँ कि ये 101% बच्चे को रिलीफ देगा। और बाकी दोस्तों, आप कभी भी अगर ये प्रॉब्लम हो तो बच्चे को ज़रूर दें मेडलार सिरप, याद रखिए। दोस्तों, आप किसी और कंपनी का भी आप कोई भी फार्मूला यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि ये फार्मूला होना चाहिए पैरासीटामोल, फिनेरामाइन और क्लोरफेनेरामाइन। मैं ये नहीं कह रहा कि आप सेम सिरप लीजिए। अगर कोई आपको इससे भी अच्छी कंपनी का कोई मिले और आप इतना जो प्राइस है अफोर्ड नहीं कर सकते, तो आप दूसरी कंपनी का भी ये सेम फॉर्मूलेशन आप ले सकते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगी। और दोस्तों, मेरा अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिए। रोहित गुप्ता फार्मासिस्ट द लाइफ सेवर, मैं जुड़ा रहूँगा आपसे और आपको ऐसे ही अच्छी अच्छी मेडिसिन के बारे में अवगत कराता रहूँगा, उनकी जानकारी देता रहूँगा। थैंक यू सो मच। थैंक यू।